तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, जय माता दी सबको। आज मेरे दोस्त रोहित की क्लिनिक का ओपनिंग है तो मैं वहाँ जा रहा हूँ, तो आप भी मेरे साथ चलो। फिर मैं पहुँचा तो मैंने देखा कि सब लोग आ चुके थे और मैं थोड़ा ले आया। फिर हवन हो गई थी। फिर सबके हवन डालने के बाद मैं और मेरा दोस्त बैठे हवन पे। हवन कंप्लीट करा हमने फटाफट, क्योंकि हम लास्ट तो हमने पूरा डाल दिया। और उसके बाद पंडित जी ने भगवान जी की आरती चालू करी और आरती में हमने पंडित जी को खूब साथ दिया भाइयों। और कंप्लीट आरती होने के बाद हमने फूल समर्पण किया भगवान को और हमने आशीर्वाद लिया भगवान से। और उसके बाद पंडित जी से धागा बंधवाया। और धागा बंधवाते समय क्या हुआ, पंडित जी में से गुरुदक्षिणा मांगे, लेकिन मेरे पास कैश नहीं थे, तो फिर मैंने पंडित जी को ऑनलाइन पेमेंट कर दी। पूजा पूरी होने के बाद हमको मिला प्रसाद में केले और लड्डू। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। जय श्री राम दोस्तों।